हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। दोस्तों, खांसी होना एक आम समस्या है। वास्तव में यह कोई रोग नहीं बल्कि अनेक रोगों का लक्षण है। खांसी के कई कारण हो सकते हैं। किसी रोग के कारण सांस की नली पर पड़ने वाले बुरे प्रभाव से खांसी आती है। खांसी वात, पित्त और कफ बिगड़ने के कारण होती है। खांसी का कोई भी कारण क्यों ना हो, अनेकों ऐसे घरेलू उपाय हैं जिनकी सहायता से खांसी से राहत पाई जा सकती है। आइए देखते हैं। सोते समय गर्म पानी के साथ 2 ग्राम तक अजवाइन लेने से सूखी खांसी, दमा और सांस के रोगों में लाभ मिलता है। पान के सादे पत्ते के साथ 1 ग्राम अजवाइन चबाने से सूखी खांसी प्राय मिट जाती है। यदि खांसी तो आ रही हो लेकिन बलगम बाहर ना निकल रहा हो तो ऐसे में अदरक का टुकड़ा चूसने से सारा कफ आसानी से बाहर निकल जाता है। छोटे बच्चों को यदि खांसी हो रही हो तो गूदा में सरसों का तेल दिन में 3-4 बार लगाने से खांसी में आराम पड़ता है। काली मिर्च पाउडर को शहद के साथ चाटने से खांसी में आराम पड़ता है। यदि खांसी, जुकाम और बुखार एक साथ हो रहे हों तो तुलसी के 10-15 पत्ते और 8-10 काली मिर्च पीसकर पानी में उबालकर उसमें दूध और शक्कर मिलाकर पीने से शीघ्र आराम पड़ता है। काली मिर्च, मुलैठी 20-20 ग्राम भूनकर पीस लें और 60 ग्राम पुराने गुड़ में मिलाकर मटर जितनी गोलियां बना लें। गर्म पानी के साथ इन गोलियों का सेवन करने से खांसी जड़ से समाप्त हो जाती है। काली मिर्च पाउडर में 4 गुना गुड़ मिलाकर गोलियां बनाकर दिन में 3-4 बार सेवन करने से हर तरह की खांसी ठीक हो जाती है। बलगमी खांसी हो तो शहद में अदरक का रस बराबर मात्रा में सेवन करने से आराम पड़ता है। दोस्तों, प्याज का रस हर तरह की खांसी में रामबाण है। प्याज के रस में शहद मिलाकर चाटने से खांसी में बहुत जल्दी आराम पड़ता है। भोजन के साथ प्याज खाते रहने से खांसी ठीक होती है। बलगमी खांसी में आंवला रस या आंवला चूर्ण शहद में मिलाकर पीने से कफ के गुच्छे टूट टूट कर बाहर निकल जाते हैं। खांसी होने पर दही, केला, ठंडा पानी, चावल, ठंडी और तली हुई चीज़ों का परहेज करें। धन्यवाद दोस्तों।